उठ जाती हूँ अपने 6:37 अराउंड एंड वंशी भी उठ जाती है एंड वंशी और हम लोग आरती करते हैं। सो 8 o'clock तक हम लोगों का आरती भी हो जाता है। तो पूजा बहुत अच्छी रही, आप लोग देख सकते हैं कितना डिवाइन सा फील हो रहा है। और अर्ली मॉर्निंग की तो बात ही कुछ और रहती है। सो यहाँ पर मैं आपको दे रही हूँ पूजा के छोटे छोटे थोड़े से क्लिप्स। Hey everyone, very good morning and hope you guys are good and safe and enjoying this auspicious 9 days. आज फिफ्थ डे है, आई गेस, यस फिफ्थ डे है एंड आई एम ऑन फास्ट और फास्ट वर्कआउट डेडली कॉम्बो। सो अभी मैं जिम में हल्का फुल्का ही वर्कआउट कर रही हूँ और वर्कआउट प्रोटीन भी मैं नहीं ले सकती क्योंकि जो मेरे पास प्रोटीन है दैट्स नॉट फॉर फास्ट। सो फास्ट इन द सेंस उसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐसे हैं जो मैं फास्ट में नहीं ले सकती। सो अभी मॉर्निंग में हो रहे हैं 10:30 एंड मैं ऑफिस निकल रही हूँ। आज मैं जिम नहीं गई बिकॉज मैंने जिम अपना ऑल्टरनेट डेज पे कर दिया है बिकॉज ऑफ हेक्टिक स्केड्यूल। एंड हमारे एक सब्सक्राइबर हैं what हिना विद रूमी, थैंक यू सो मच हिना फॉर शेयरिंग योर लव। एंड उन्होंने अभी कमेंट किया है, कल मैंने एक शॉर्ट्स अपलोड किया था, उन्होंने कमेंट किया कि 3 दिन हो गए आपका कोई व्लॉग नहीं आया एंड कुछ ने मुझे इंस्टा पर डीएम भी किया। सो मैं बहुत जल्दी व्लॉग अपलोड करने वाली हूँ। एक तो ये आज ही मैं व्लॉग अपलोड कर दूंगी एंड उसका रीज़न ये है 3 डेज का कि आई थॉट कि यू गाइज आर बोर्ड फ्रॉम माई व्लॉग्स। तो मुझे शायद थोड़ा सा हफ्ता भर या 5 डेज का एक एक गैप लेना चाहिए सो दैट सब एकदम से बकअप करें बिकॉज व्यूज नहीं आ रहे थे ऑनेस्टली। सो आई थॉट कि मुझे कुछ थोड़ा सा गैप लेना चाहिए एंड ऑल। सो एनीवेज अभी मॉर्निंग में मैं ऑफिस जा रही हूँ, आज जिम नहीं गई तो मैं अभी ऑफिस के लिए जल्दी निकल रही हूँ। और आज मेरा थोड़ा मूड भी अपसेट था बिकॉज घर पे थोड़ा सा ऐसे ही होता है ना कई बार कि आप लोग घर पे निकलते हैं और कुछ चकपक हो जाता है। व्हाट इज चकपक? कुछ ऐसे ही। सो आई थॉट कि ठीक है मैं ऑफिस चल जाती हूँ, मूड ऑफ था बट अभी मेरा मूड बहुत चेयर अप हो गया है आप लोगों से इंटरेक्ट करके। सो मैं मिलती हूँ आपसे ऑफिस में, रहेगा वही नॉर्मल रूटीन बट कुछ हुआ तो डेफिनेटली आप लोगों से शेयर करूंगी। बट अभी के लिए यही था और शूट्स भी लाइंड अप थे, इसकी वजह से भी थोड़ा सा मेरा स्केड्यूल हैक्टिक चल रहा था। बट एनीवेज थैंक यू सो मच फॉर लविंग मी एज ऑलवेज and yes keep connected, stay connected or stay tuned for some more amazing updates further. So all set to go, अब निकलते हैं ऑफिस के लिए। और आज मैं सबसे पहले पहुंच जाने वाली हूँ बिकॉज ऑफिस में वैसे तो 24/7 दो बंदे रहते हैं बट जो स्टाफ है वो 11 o'clock आने लगता है और आज मैं सबसे पहले पहुंचने वाली हूँ। लेट्स गो। सो मेरा ये साइड मिरर अभी भी नहीं लगा है बिकॉज मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल रहा है। सो जैसे ही टाइम मिलता है मैं इसको लगाती हूँ एंड फिर आपको दिखाऊंगी, लग जाएगा। वैसे तो इसमें क्या ही दिखाना बट स्टिल आप लोगों से चीज़ें तो हर चीज़ शेयर करनी है। सो या और ये स्टीयरिंग का वो भी लगाना है।
heart without a stone. Talk to throw a bone. For a while, I'm sleeping like a babe. The curiosity, keep the cat alive. You see, you see, you see. So leave me stranded on the carpet, head under the faucet. You're my alibi. थैंक यू। कैबिन एक्चुअली इसको लॉक कर देते हैं। हाँ ऐसा करता है। सो अभी मैं धूप बत्ती वगैरह करती हूँ बिकॉज नवरात्रि में भी मैं डेली कर रही हूँ। अदरवाइज़ मॉर्निंग में कोई भी पूजा कर देता है बिकॉज कई बार हम लोगों के टाइम पे नहीं आ पाते। सो यस अभी दिया बत्ती करते हैं देन फिर अपनी सारी चीज़ें स्टार्ट करके। तो फर्स्ट आई नीड टू वॉश माई हैंड्स। This today. अभी 11 अराउंड ही हुए हैं। सो अभी पूजा के टाइम में थोड़ा सा ड्राई फ्रूट वगैरह भोग लगाती हूँ। आई मीन किशमिश। So yes. I've been thinking about myself today, thinking how I changed. वो वैसे पूजा करती है बट मैं कपूर एक बार जलाऊंगी। ये हमारी छोटी सी पूजा। कपूर से एक बार पूरे ऑफिस में धुनी दे दूँगी। इट ब्रिंग्स पॉजिटिविटी एंड रिमूव्स ऑल द नेगेटिविटी। कपूर से जब आप एक बार पूरा धुनी करते हो तो इट रिमूव्स नेगेटिविटी एंड ब्रिंग्स लोड्स ऑफ पॉजिटिविटी। नाउ मैं अपने नेल्स वगैरह सारे चेक कर रही हूँ। अभी स्टाफ में भी कोई आया नहीं है। इट्स 11:15 एंड वॉट अभी मैंने अपने लिए चाय मंगवाई है बिकॉज फास्ट चल रहा है तो अभी मैं चाय लेती हूँ या फिर कभी रेयरली कोई जूस। अदरवाइज मैं फास्ट में कुछ नहीं खाती, सिर्फ मैं एक टाइम खाना लेती हूँ। दैट्स इट। वो भी सिर्फ वैसे मैं 1 चपाती खाती लेकिन अभी मैं 2 खा लेती हूँ। सो यस मैं अभी अपना थोड़ा सा काम माइंड अप करती हूँ या देखती हूँ मील्स वगैरह एंड कुछ चीज़ें। इनफैक्ट मैं फ़ोन भी अपना 12 o'clock 12:30 के बाद चेक करती हूँ। तो फ्री होकर फिर मैं अपना फ़ोन व्हाट्सएप इंस्टाग्राम ये सब चेक करूँगी। सो आज मैं ये सोक्ड ड्राई फ्रूट्स लाई हूँ। थोड़े कम हैं बिकॉज़ मैंने रात को जो भिगोए थे वो लाने के उससे नहीं भिगोए थे, सबके लिए भिगोए थे तो मैं थोड़ा सा ही लाई हूँ। ये हमारी कच्चू बिटिया की फ़ोटो है। इसका व्लॉग भी हम आपको जल्द ही दिखाएंगे।
So always remember to, hydrate yourself. Drink lots of water. यहाँ पे मैं प्रमोशन नहीं कर रही. एंड येस, मैं फास्ट में कुछ भी नहीं लेती हूँ, नॉट इवन ड्राई फ्रूट्स. या वर्कआउट से पहले एक बनाना एंड वर्कआउट के बाद एक बनाना, वो मैं ज़रूर लेती हूँ, बिकॉज वर्कआउट के लिए वो ज़रूरी होता है, अदरवाइज मसल ब्रेक होते हैं. सो येस, इसके अलावा मैं कुछ नहीं लेती. वन टाइम मैं अपना एक मील लेती हूँ जिसमें जो 2 चपाती होती हैं और जो भी नॉर्मल सब्जी रोटी विदाउट अनियन गार्लिक ऑब्वियसली. सो येस, नाउ आई एम वेटिंग फॉर माई टी. मील्स में मैं चेक कर रही हूँ. सो आप लोगों का क्या रूटीन रहता है ऑफिस में एंड किस तरीके से आप सारी चीज़ें करते हैं, do let me know in the comment section, and don't forget to follow and subscribe Rumi with Henna with Rumi, because she is fab. और आप उनका चैनल प्लीज़ एक्सप्लोर कीजिएगा. So here's my tea. So I'll enjoy my tea. आप लोग भी अपना दिन enjoy कीजिए. बाय बाय, टेक केयर ऑल. मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग में. बाय बाय.